बिल्ली जी, मेरा बच्चा अच्छा था लेकिन अब कुछ नहीं करता, बस दिन भर गेम खेलता है। आप कुछ सुझाव दीजिए। नीले वाले दरवाजे में फेंक दो, आज से गेम छोड़ देगा वो, बिल्कुल सीधा लड़का बन जाएगा। बिल्ली जी, मेरा बच्चा चुप रहता है, लोगों से छिपता है, बताओ मैं क्या करूं? गुलाबी दरवाजे में फेंक दो, आज के बाद कहीं नहीं छुपेगा, सबसे बातचीत करेगा। बिल्ली, ये मेरा बेटा नालायक है, चोरी करता है, दोस्तों को मारता भी है, बताओ क्या करें? इतना बेकार है, इसे उस वाले कटघरे में बंद कर दो।